एक गरीब किसान एक घने जंगल में खड़ा है, जो फटे पुराने कपड़े पहने हुए है और लकड़ी की कुदाल पकड़े हुए है। चिंता के साथ अपने चारों ओर देख रहा है। किसान जमीन पर घुटने के बल बैठा है, छोटे फसल के एक टुकड़े की देखभाल करने का प्रयास कर रहा है। उसके चेहरे पर कठोर वातावरण के बावजूद दृढ़ता का संकेत है। किसान अचानक खड़ा हो जाता है, भय और संकल्प के साथ, अपने हाथों में कुदाल को मजबूती से पकड़े हुए, जैसे ही भेड़िया और करीब आता है।